बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची सिंध में अचानक बारिशों की शिद्दत में मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 72 घंटों के दौरान मानसून नए सिस्टम से शदीद आंधी तूफ़ानी हवाओं मूसलाधार बारिशों का इम्कान। कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मानसून नए सिस्टम के ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त शिकारपुर, शहदादकोट, जैकाबाद, ठुल, पनुआकिल में गहरे गहरे बादलों का राज है। गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी। आज रात के दौरान मज़ीद बालाई मगरबी वस्ती सिंध में बारिशों का इम्कान। कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त तेज़ समंदरी हवाएं चलने के साथ मौसम इंतहाई खुशगवार है और हैदराबाद, थरपारकर, मीरपुर खास, नवाबशाह समेत सिंध के कई शहरों में भी तेज़ समंदरी हवाएं चलने की वजह से मौसम इंतहाई खुशगवार है। याद रहे कि कल से समंदरी हवाओं में कमी आने की तवक्को है। मानसून बारिशों का नया सिलसिला कल से सिंध भर में दाखिल होगा और आने वाले 72 घंटों के दौरान कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का इम्कान है। इसके अलावा हैदराबाद, थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, छाछरू, डायली, सिजावल, जाती, ठट्टा, बदीन, मीरपुर खास, टंडो मोहम्मद खान, टंडो आदम, सांगड़, खिपड़ो, अछड़ोथर, नवाबशाह, शहदादपुर, जामशोरो, दादू, सेवन शरीफ, मटियारी, मेहड़, मोरो, जोही, नूरियाबाद, जबकि सखर, लारकोना, शिकारपुर, कंदकोट, शहदादकोट, ओबाड़ो, ठुल, जैकाबाद, खैरपुर, न्यूशरो, फेरोज में तेज़ तूफ़ानी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं तेज़ बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान। बारिशों की मिकदार 100 से 200 मिलीमीटर तक हो सकती है। और मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।